नमस्कार दोस्तों, मैं विवेक उत्तर प्रदेश प्रयागराज से बीकेबी ब्लॉग्स में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। थैंक यू सो मच, आप लोगों ने बहुत अच्छा रिस्पांस दिया। और कल CHSL टायर 2 का रिजल्ट CHSL टायर 1 का 2019 का रिजल्ट आ चुका है। और जिन जिन बच्चों का सिलेक्शन हो चुका है उनको मेरी तरफ से फिर से बधाई। कुछ बच्चे मुझसे बोल रहे थे सर आपका सिलेक्शन हुआ कि नहीं हुआ, तो मेरा नाम विवेक कुमार पटेल है। मैंने सेम बात पिछले में बोली तो इसमें भी बोल रहा हूँ। मेरा रिजल्ट आपको देखना हो तो जब भी रिजल्ट आए तो उसमें सर्च कर लिया करें मेरा नाम, खुद ही पता चल जाएगा हुआ कि नहीं है। बाकी आप सोचते होंगे अलग नाम से भी कई लोग हो सकते हैं, तो पूरा नाम देख ले। लास्ट में मेरा 41 करके होगा रोल नंबर, वो मैं बाद में बताऊंगा। देखिए, इस वीडियो में सबसे इम्पोर्टेंट बात करने आया हूँ पेपर 2 के बारे में। CHSL जो बच्चे हैं उनके लिए पहले तो कुछ चीजें बता दें। इस बार वैकेंसी जो है वो 4755 है। DU की वैकेंसी निल है, एक भी वैकेंसी नहीं है इस बार। इसलिए आप लोगों ने देखा होगा कि जो कट ऑफ आई है वो सिंगल कट ऑफ आई है, और अभी तक की सबसे हाईएस्ट कट ऑफ आई है। मैं आगे वाले बच्चों को एक बात बोलना चाहूंगा, जो 2020 के हैं और जो 19 के हैं। 20 वालों के लिए मैं ये बोलूंगा कि आप लोग ना दुनिया भर की चीजें पढ़ना बंद करें। आप एक सिस्टम बनाएं। मैंने 2020 के लिए 2-3 वीडियो बनाई हैं, उस पर रिस्पॉन्स मिला है, लेकिन मैं सोच रहा था 10-15 हजार व्यूज आएंगे उसके। उसका बहुत कम व्यूज है उसकी तुलना में, क्योंकि वो कंटेंट में बहुत दम है। उसको देखें आप लोग, 18 मिनट की वीडियो है दो, उसको गौर से ऑब्जर्व करें। वो बहुत अच्छी स्ट्रेटजी है। देखिए मैं क्या हूँ, मैं 2019-20 में सिलेक्शन लेना वाला हूँ। ये जो रिसेंटली पेपर हो रहे हैं उनमें मैं सिलेक्ट हो रहा हूँ, उनकी प्री मेंस में जा रहा हूँ, उनके निकल रहा हूँ, पुराने नहीं। तो मैं जो नए पेपर है उसमें सिलेक्शन ले रहा हूँ, तो मुझे ज़्यादा एक्सपीरियंस है चीज़ों का। और अब मैं भी चाहता हूँ कि शायद मैं 1% भी आप लोगों को दे पाऊँ। बात खत्म हुई। अब CHSL टायर 2 के बारे में आते हैं। 14 फरवरी को एग्ज़ाम है। वैकेंसी मैंने आपको बता दी है। पहले तो सब कुछ छोड़ के एक चीज़ आप लोग सुने, टाइपिंग क्लास ज्वाइन कर लें। कोई हीरो ना बने, हम घर में प्रैक्टिस कर लेंगे, हम ये कर लेंगे, हम वो कर लेंगे, हमारा ये हो जाएगा वो हो जाएगा। हीरो बनती मत करें, लिख के ले लें। बाहर हैं आप, एक से एक धुरंधर रहते, 200 में 200 वाले भी, लेकिन फाइनल सिलेक्शन से बाहर हो जाते। टाइपिंग बहुत कठिन है इसकी। 35 पर मिनट पर वर्ड जो रहती है, वर्ड पर मिनट, आसानी नहीं है उसमें। मैं आप लोगों से यही कहना चाहूँगा, सबसे पहले तो जो CHSL 2019 के 44,856 बच्चे सिलेक्ट हुए हैं, उन सबसे मैं कहूँगा कि आज से ही टाइपिंग स्टार्ट कर दें। जितना तवज्जो पेपर 2 में दें उतना ही टाइपिंग में दें। और हमेशा ना एग्ज़ाम को इस तरीके से तैयारी करनी चाहिए कि जो आपके पास में पहले है उसको देखो। अब CGL 2020, CHSL 2020 अगर आपको देना है, जो जो भी जिनका CHSL टायर 2 में हुआ है, तो उन लोगों से कहूँगा कि अभी आप ना वो चीज़ें 14 फरवरी तक बंद कर दें। पढ़ें उनको, कम पढ़ें, टाइम कम दें। मेन आपका फोकस रहेगा आपका इसमें। कुल 26-27 दिन बचे हैं पेपर 2 के लिए। आप एक बेहतर तरीके से तैयारी करें। अब आ जाते हैं पेपर 2 के सिलेबस के बारे में। ये सारी चीज़ें सबको पता है, क्या क्या आता है क्या क्या नहीं आता है। ऐसे लेटर प्रेसी में से ऐसे, और प्रेसी को इस बार तवज्जो दें, क्योंकि प्रेसी इस बार गारंटी से आएगा CHSL में, क्योंकि पिछली बार कंट्रोवर्सी बहुत ज़्यादा हो गई थी। 4500 बच्चों का दोबारा से रिजल्ट घोषित करना पड़ा CHSL 2018 का। और अब देख ही रहे हैं, क्योंकि उसमें UFM का बहुत बड़ा मुद्दा आ गया था। अब इस बार भी चीज़ें ऐसी हैं कि इस बार ऐसा तो हुआ नहीं है, कोई UFM वगैरह में शो नहीं किया गया है। तो अब ध्यान देंगे इस बार कि कोई गलती ना हो। वो SSC चाहेगी कि प्रक्रिया में कोई गलती ना हो, तो प्रेस ही डालेगी। क्योंकि ये CGL टायर 3 में हुआ मेरे साथ। मैं गया था लेटर ऐसे तैयार करके, हालांकि मुझे प्रेस ही, मैंने अपनी असिस्टेंट कमांडेंट की तैयारी कर रहा था UPSC CPF की, तो उसमें मैं पढ़ता था प्रेस ही। लेकिन वो मैं इंग्लिश में प्रेस ही पढ़ता था। लेकिन आप इंग्लिश में पढ़ें चाहे हिंदी में पढ़ें,
आपको एक चीज का पता रहता है कि ऐसा करना होता है, आप मैं करके आ गया हूँ, मुझे कॉन्फिडेंस है मेरे 70 नंबर आराम से आ जाएंगे CGL टायर 3 में 2019 में। अब आ जाते हैं इसका कि कैसे स्कोर ज़्यादा करें। 38 मार्क्स मेरे आए हैं इसमें। MTS के डिस्क्रिप्टिव में एक क्वेश्चन करना पड़ता है उसमें, चाहे आप ऐसे करें चाहे लेटर, मैंने ऐसे लिखा था। आप लोगों से क्या कहूँगा, इसमें क्या करें, जो पेपर 2 है इसके लिए ना आप 5 लेटर और 5 प्रेसी तैयार करें। आप सोच रहे होंगे 5 ऐसे 5 ही 5 ज़्यादा नहीं करें क्या? देखिए, पहली बात तो टॉपिक ना किसी को पता नहीं है। एक से एक धुरंधर जो रहते हैं ना, जिनके 10-10 मिलियन भी हो गए, 4-4 मिलियन, 3-3 मिलियन, वो भी नहीं बता पाएंगे कि क्या आने वाला है। क्योंकि जो जो टॉपिक आएगा ना, वो तुम्हारा कोई ये नहीं आएगा कोरोना पे लिख दो या इस पे लिख दो। आ सकता है, इम्पोर्टेंट है, रिसेंटली चीज़ें हैं, लेकिन ये कोई कंफर्म नहीं है। कोरोना से रिलेटेड, महामारी से रिलेटेड CGL टायर 3 में बहुत हवा उठी थी, लेकिन आया किस पे? पर्यावरण के प्रभाव का आकलन कीजिए, जिसमें लोगों ने प्रदूषण लिख दिया है, कई चीज़ों में अलग अलग डाइवर्ट हो गए हैं। तो मेन चीज़ ये है कि जो पेपर 2 होता है ना, पेपर 2 आपकी बेसिक नॉलेज के ऊपर होता है कि आपने किस तरीके से आप पढ़ के बड़े हुए हैं। आप अगर कोई व्यक्ति ये बोलता है ना कि मैंने 2 महीने पेपर 2 की लगातार तैयारी की और मेरे नंबर ज़्यादा आ गए, तो वो हवाबाजी है भाई। क्योंकि ऐसे लेटर की तैयारी 1-2 महीने में नहीं होती है। हाँ, ये जरूर है कि आपको एक चीज़ तो सिखा दी गई कि पहले हमें इंट्रोडक्शन लिखना है ऐसे में, फिर हमें उस चीज़ का समरी देनी, क्या क्या है, क्या लास्ट में कंक्लूजन लिखना है, ये चीज़ें तो सीख जाएंगी। और ऐसे में ना कोशिश करें कोटेशन डालना सीखें, कोटेशन बनाना सीखें। कोई भी बड़ी चीज़ नहीं है कोटेशन बनाना, बहुत आसान है बनाना। आप बहुत सारी चीज़ें हैं, मैं अपने इस चैनल पे डालूंगा बहुत जल्दी चीज़ें जो आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाएंगी और आप लोग एक बेहतर तैयारी कर पाएंगे। आप सोचते होंगे कि मैं बहुत चीज़ें बहुत सिस्टमेटिक तरीके से क्यों बोलता हूँ इस तरीके से। अभी देखो, अभी पेपर 2 आया, मैं टाइपिंग की बोलने लगा हूँ, क्योंकि मैं वो चीज़ फेस किया हूँ। मैंने पहली टाइपिंग 2014 में दी थी। उसके बाद 15 का पेपर नहीं दिया, 16 का पेपर नहीं दिया, 17 की टाइपिंग दी। 17 में नहीं हुआ था मेरा फाइनल सिलेक्शन, 14 में नहीं हुआ, 18 का पेपर नहीं दिया, अब 19 में पेपर दिया। अब सोचते होंगे पेपर क्यों नहीं देते हैं और टाइपिंग देते हैं, पेपर नहीं देते हैं। वो कुछ पर्सनल रीजन है, वो बाद में पता चल जाएंगे आपको। इस बार का जरूर मुझे पूरा फाइनल सिलेक्शन लेना है, क्योंकि मुझे अपनी लिस्ट में सारी चीज़ें दिखानी है। जितनी भी जॉब्स हैं SSC की, सबका नाम लेके दिखाना है, सबका रोल नंबर दिखाना है यहाँ मैं फाइनल सिलेक्शन का। इसलिए मैं हर एग्ज़ाम देता हूँ। अब आते हैं करें आगे कैसे तैयारी। देखो, ऐसे की तैयारी तो मैं आपको बता दे रहा हूँ। ऐसे के लिए ना आप स्टडी कीजिए। आप ना चीज़ों को, जैसे अभी एक बुक चल रही है मार्केट में किरण की, उनकी शायद जो डिस्क्रिप्टिव CGL टायर 3 की लिख के आएगी, उसको देखिएगा। उसको पढ़ के उससे आप कम से कम अपने माइंड में ना जो थॉट्स हैं ना उनको डेवलप कर लेंगे। अगर अच्छे थॉट्स डेवलप हो जाएंगे ना, तो आप अच्छा कंटेंट लिखना लगेंगे। कंटेंट में अच्छे लिखने, देखिए ये जो CGL CHSL है ना, ये CGL से भी कठिन होता है। इसका जो पेपर 2 होता है, इसमें बहुत कम मार्किंग मिलती है। इसमें अच्छे अच्छे के धुरंधर रहते हैं ना, 50-55 पे लुढ़क जाते हैं, और कई लोगों की 70 के ऊपर आते हैं। तो इसमें जो कॉपी चेक होती हैं वो CGL की तुलना में ज़्यादा स्ट्रिक्ट में होती हैं। तो इसकी तुलना, इसलिए आपको बहुत बेहतर नहीं बेहतरीन लिखना है। प्रेसी के लिए भी मैं बता दे रहा हूँ। प्रेसी जो होती है, प्रेसी के लिए आप जैसे मान लो 300 शब्द में आया कुछ, अब उसमें आप 300 शब्द में किस तरीके से प्रेसी लिखेंगे। सबसे पहले आप प्रेसी को 3-4 बार पढ़ें, हिंदी चाहे इंग्लिश में। आप उसमें देखें कि उसमें पूछा क्या जा रहा है। जैसे मान लो प्रेसी कोई आई, उसमें बार बार ग्लोबल वार्मिंग से ये होता है और पर्यावरण ये हो गया, वो हो गया, पता नहीं क्या क्या, हर चीज़ में पर्यावरण ग्लोबल वार्मिंग दुनिया भर का आ रहा है। तो आप उसी चीज़ को टॉपिक बना दे। उसमें एक थीम लिखना पड़ता है सबसे पहले। जैसे मान लो आप कोरोना के ऊपर कोई टॉपिक आया, 300 लाइन लिखा है,
तो आपने उसमें थीम लिख दी कोरोना एक महामारी, विषय मान लो, थीम मान लो, कुछ भी मान लो, उसके बाद आप संक्षेप में लिखना चालू करें। और जो प्रेसी होती है ना, उसके लिए पढ़ने की जरूरत नहीं होती है। ज्ञानी ज्ञानी बाबा बहुत हैं जो देते हैं, कुछ उसमें डूज एंड डोंट्स होते हैं, वो पढ़ लें। आपको उसके बारे में भी बता दे रहा हूँ कि आप किस तरीके से लिखें। और हीरो तो बिल्कुल ना बने, एक सिंपल सटीक भाषा में प्रेसी को लिखें, बहुत ही आसान भाषा में। और मैं लेटर के लिए भी बोल दे रहा हूँ, फॉर्मल इनफॉर्मल के लिए। इनफॉर्मल ज़्यादा आ जाता, कभी कभी फॉर्मल जरूर पढ़ें, दोनों पढ़ें, अच्छे से पढ़ें, फॉर्मेट तैयार कर लें। और जो भी चीज़ें हैं अपने तरफ से पूरी कोशिश करें कि जो आपके पास में है उस पर मैंने फोकस करें, 10 साल बाद की चीज़ों को फोकस ना करें। और मैं आपसे एक बात बताऊं, अगर आप एक चीज़ पे आसानी से फोकस करेंगे तो जल्दी सेलेक्ट होंगे, पैर फैला के ऐसे ऐसे काम करेंगे तो कुछ नहीं होगा भाई। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है, जिन जिन का CHSL टायर 2 में हुआ है, और आप लोग सोच रहे होंगे कट ऑफ बहुत हाई चली गई, हाई तो है, लेकिन आप ये चीज़ समझ लीजिए, फाइनल कट ऑफ हाई नहीं जाएगी, फाइनल कट ऑफ पुरानी जैसी जाएंगी। ये मेरा एक्सपीरियंस और मैं बोल रहा हूँ आपको, जैसी पुरानी कट ऑफ गई है वैसे ही जाएंगी। क्योंकि इसमें ना 5 डिजिट पे लड़के सिलेक्ट होने लगे हैं, तो अब जो इंक्रीमेंट होगा ना, वो जो पहले ये लोग पहले ही कर देते हैं जितना करना होता है, बाद में कम होगा। तो आप ये सोच रहे हैं कि बहुत ज़्यादा हो गया, जब फाइनल कट ऑफ जाएगी ना, जब फाइनल सिलेक्शन होगा तब देखिएगा कट ऑफ कितनी जाती है। वो जो हमेशा की तरह है उतनी जाएगी, 2-4 नंबर इंक्रीज हो सकती है। तो कट ऑफ पे तो दिमाग लगाए ही ना, आप केवल अभी दिमाग लगाएं जिनका सिलेक्शन हुआ है पेपर 2 पर, और जी जान लगा दें। 28 दिन बचे हैं, पढ़ने का तरीका सीखें, मॉर्निंग में उठा करें, सबसे पहले तीनों चीज़ें पढ़ें, एक एक लिखें। पढ़ सबसे ज़्यादा ना इससे पेन पेपर, फोटो कॉपी टाइप के पेज रखें जो नहीं होते हैं उस टाइप के, ऐसे इस पर लिखा करें। मेहनत, जितना कॉपी पेन चलाओगे उतना आप सिलेक्शन पाओगे, जितना ज़्यादा मेहनत करोगे। और टाइपिंग तो भाई साहब बहुत ज़रूरी है, बगैर टाइपिंग के सिलेक्शन लेना इम्पॉसिबल है, ये चीज़ सबको पता है। टाइपिंग में जी जान लगा दें। टाइपिंग के लिए आप अपने लैपटॉप में टाइप मास्टर वगैरह डाउनलोड कर सकते हैं, और आप जब प्रैक्टिस करें ना तो एक 10 फिंगर्स करके कुछ आता है नाम, आप सर्च करेंगे, उसमें आप डालेंगे कि CHSL टायर 2 डिस्क्रिप्टिव पेपर 1750 वर्ड्स, सॉरी CHSL टायर 2 टाइपिंग टेस्ट 1750 वर्ड्स पर मिनट, तो ऊपर 10 फिंगर्स करके लिख के आएगा, उस पर क्लिक करेंगे, उस पर पेपर डला रहता है, जैसा एग्जाम में अब आ रहा है। अब तो बहुत आसान हो गया है, पेपर तो आता ही नहीं है, अब डायरेक्ट स्क्रीन में चीज़ें दी होंगी, नीचे टाइप करना होगा। इसका एक प्रॉपर सिस्टम होता है टाइपिंग सीखने का, और अगर अभी से सीखेंगे तब भी सिलेक्शन लेने में आसानी नहीं होगी। अगर लोग ये सोचते हैं अगर आज से सीख के टाइपिंग में सिलेक्शन ले लेंगे ना, तो सिलेक्शन नहीं ले पाएंगे। ये हतोत्साहित करने वाली बात नहीं है, मैं आप लोगों को सलाह दे रहा हूँ कि अगर आप आज से पढ़ के मतलब इस टाइपिंग को 2-3 घंटे का तवज्जो देंगे तब जाके सिलेक्शन ले पाएंगे। ये फैक्ट है, एक्सपीरियंस है, ये एक्सपीरियंस बता रहा है, ये कोई मजाक नहीं है। तो जितने भी बच्चे हैं उनको मेरी यही सलाह है, पेपर 2 के लिए आप दिन रात एक कर दें, पेपर 2 के लिए और टाइपिंग के लिए, और दुनिया भर की चीज़ें ना पढ़ें, क्योंकि अभी आपके पास कोई और एग्जाम नहीं है। अगर NTPC का है तो उसके लिए थोड़ा बहुत जैसा पढ़ रहे हैं, थोड़ा बहुत उसके लिए पढ़ते रहें। NTPC का तो होने ही वाला है, और जो भी है मैथ रीजनिंग तो वैसे ही तैयार कर लिए होंगे, GS वगैरह है तो उसको थोड़ा बहुत पढ़ते रहें, बाकी आपका जो पास में है उसको पढ़ें। और वीडियो को ना, लोग ना, हम जब कुछ चीज़ बोलते हैं स्क्रीन के आगे बोलते हैं, कुछ भी बोलते हैं ना, तो उसको ना महसूस किया करो, ऑब्जर्व किया करो कि अगला व्यक्ति कहना क्या चाह रहा है। देखिए, मैंने ज़िंदगी में अगर कोई गलती की है तो मैं चाहूँगा कि जो मेरे पीछे वाले बच्चे हैं, मेरे जूनियर्स, वो गलती ना करें। क्योंकि जो व्यक्ति एक्सपीरियंस, देखो हमने क्या है, हमने हार बहुत खाई है, मैंने हार इतनी खाई है ना कि मुझे ये पता है कि ऐसे करने से हार जाता है इंसान। तो मैं वही चीज़ बताता हूँ, आप लोग पूरा वीडियो देखा करें। बाकी प्रक्रिया SSC अपनी स्टार्ट किया ही है, सारी चीज़ें चल रही हैं, सिलेक्शन सबका होगा, परेशान ना हो,
मैं फिर से बता ही देना चाहूँगा, और मैं जो बात बोला हूँ इस वीडियो में उसको बहुत ध्यान से ऑब्जर्व करें, ध्यान दें। ये वीडियो बहुत इम्पोर्टेंट है आप सब लोगों के लिए। आशा करता हूँ अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, मेरी वीडियोस को शेयर किया करें ज़्यादा से ज़्यादा। और MTS टायर 2 MTS का 2021 का बैच मैं लेके आ रहा हूँ। CHSL के लिए भी होगा, वो CGL के लिए भी होगा, लेकिन MTS के स्टूडेंट्स मेरे लिए इम्पोर्टेंट्स हैं सब, लेकिन मैं उनको इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि वो उनकी स्ट्रेंथ ज़्यादा है और वो थोड़ी बात सुनते हैं, मुझे ऐसा लगता है। CHSL CGL वाला अपने आप में बहुत हीरो बनने लगता है, उसको लगता है कि हम ही को सब आता है, कुछ को नहीं आता है। अगर आप लोग पढ़ना चाहें आप पढ़ सकते हैं, वेलकम है आपको, मैं बेस्ट कंटेंट दूंगा, फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है। प्रॉपर तरीके से सिस्टमेटिक तैयारी होगी, वाइट बोर्ड और ब्लैक मार्कर से तैयारी होगी। लगता है कि कलम जो होती है ना उससे तैयारी कराऊंगा मैं। आशा करता हूँ आप लोग को अच्छा लगेगा मेरा वीडियो, और मेरे वीडियो को जरूर देखा करें, पूरा स्किप ना किया करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद।